कलेक्ट कर रही थी। किसने बोला तुम्हें करने के लिए? मैम आपने लास्ट वीक कहा था ना मंडे को चेक करोगे। तो मैंने मॉनिटर की ड्यूटी लगाई थी, तुम मॉनिटर हो? तो जाके अपनी सीट पे बैठो, वापस करो सारी नोटबुक्स। ये वाली किसकी थी? एक्सक्यूज मैम। हाँ जी बोलो। मैम वो आज कंप्यूटर वाले मैम नहीं आए तो आप क्या? मैम तो आप हमारी क्लास ले लीजिए ना। क्यों? मैं तुम्हें फ्री लगती हूँ? मेरे पास और क्लासेस नहीं है क्या? अगर मैम नहीं आया तो एडजस्टमेंट लग जाएगी किसी की। ओके ओके। जाओ मॉनिटर, ये टेस्ट सारे स्टाफ रूम में छोड़ो। यस मैम। तुम कौन हो? मैम को आपने बुलाया ना मॉनिटर। तो तुम मॉनिटर हो क्या? नो मैम। मैम ये तो फिर मैम मुझे लगा कि मैम टेस्ट ज्यादा है मैम, इसको हेल्प लगेगी छोड़ने के लिए तो चाहिए उसको हेल्प? चाहिए तुझे हेल्प? नहीं ना, मैं खुद कर सकती हूँ। मैम बेशक मैम ये मॉनिटर है बट मैम मॉनिटर तो सिर्फ एक पदवी है ना, रिस्पॉन्सिबिलिटी तो हम सबकी होती है तो मैम। ज्यादा अपना ना ज्ञान मत झाड़ो, जाके बैठो अपनी सीट पे। चाहिए हेल्प चाहिए रहेगी तो मुझे बोल देना। नहीं चाहिए मुझे, तू जा। राहुल तू शोर क्यों कर रहा है? मैं तेरा नाम ब्लैक बोर्ड पे लिख दूंगी। अबे तू है कौन? मैं मॉनिटर हूँ। किसने बोला तुझे? आज मॉनिटर एब्सेंट है तो मैं मॉनिटर बनी हूँ। किसने बनाया भाई? मैम ने तेरे को बोला बनने के लिए। कोई तो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा ना, तो मैंने रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली है। मॉनिटर बनने के लिए ना अकल की जरूरत होती है, जो तुझमें बिल्कुल भी नहीं है। ना तो मॉनिटर है, ना थी, ना कभी बनेगी, समझी? ब्रेड पकौड़े तू देखियो एक दिन मॉनिटर जरूर बनूंगी। एक तो खुद रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने लायक